हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये कैबिनेट है और ये इसकी जाली हमने खोल ली है और ये इसके पेच हैं। तो दोस्तों आज इसकी हम आपको साउंड टेस्टिंग करके दिखाने वाले हैं। ये जो आप स्पीकर देख रहे हैं ये दोस्तों हमारा 100 वाट है और ये 200 वाट, ये भी 200 वाट और ये 100 वाट। तो 300 वाट एक साइड और 300 वाट एक साइड, तो ये 600 वाट की हमारी टोटल कैबिनेट है। तो दोस्तों इसे 200 वाट के एम्पलीफायर पर हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं इसका। तो दोस्तों देखिए इसका साउंड। तो दोस्तों इस 600 वाट कैबिनेट की आपको साउंड टेस्टिंग कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इस कैबिनेट में दोस्तों जो हमारे स्पीकर लगे हुए थे वे नीचे की जो साइड लगे हुए थे वो थे 200 वाट के, और जो ऊपर की साइड लगे हुए थे वो थे 100 वाट के। तो ये हमारी जो कैबिनेट है 300 एक साइड 300 एक साइड, मतलब स्टूडियो पर हमने इसकी साउंड टेस्टिंग की है। और इसमें जो हमने बोर्ड लगाया था वो सेलकॉन का लगाया है, और इसकी जो वायरिंग है बोर्ड की मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ। बाकी आपका कोई भी क्वेश्चन हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।